नमस्ते, ज्योतिष किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे पालक पनीर। उसके लिए हमें चाहिए होगा आधा चम्मच जीरा, 1/4 चम्मच हींग, आधा चम्मच गरम मसाला, ये अदरक, लहसुन और हरी मिर्च की पेस्ट बनाई हुई है, कसूरी मेथी आधा चम्मच, 2 प्याज बारीक कटे हुए, 2 टमाटर बॉईल किए हुए हैं, उसे बारीक कट करके रखा हुआ है। पनीर लिया है मैंने पाव किलो, 2 पालक की गड्डी ली है, उसे धो के रखा हुआ है। तेल लगेगा बनाने के लिए और स्वादानुसार नमक। यहाँ पे मैंने पानी बॉईल करने के लिए रखा है, उस पर हम अभी पालक डाल देंगे। पालक को ज़्यादा नहीं पकाना है, नहीं तो पालक पनीर का कलर अच्छा नहीं आता है। इस तरह ये बॉईल हुई है, आप देख सकते हैं। ज़्यादा नहीं इसे पकाना है। अभी हम इसे निकाल लेंगे, गैस का फ्लेम कम कर देंगे। निकाल के उसे ठंडे पानी में रखना है, कलर उसका ऐसे ही ग्रीन दिखेगा। इसमें मैं अभी ठंडा पानी डाल दूंगी। इसमें मैंने ठंडा पानी डाल दिया है। ठंडा पानी डालने से कलर भी ग्रीन दिखेगा इसका। अभी मैं इसकी प्यूरी बना लूँगी। ये ठंडे पानी में से निकाल के मैंने मिक्सर में इसकी पेस्ट बना ली है। अब हम गैस ऑन कर देंगे। इसमें 2 चम्मच तेल डालेंगे। तेल को गर्म होने देंगे। गर्म होने के बाद इसमें जीरा डालेंगे। जीरा भूनने के बाद इसमें हींग डाल देंगे और उसमें प्याज डाल देंगे। प्याज को अच्छी तरह पकाना है। थोड़ा नमक डालेंगे। नमक डालने से जल्दी प्याज पक जाता है। थोड़ा ब्राउन होने देना है। गैस की फ्लेम को बढ़ा देंगे। अभी भी थोड़ा पकाना बाकी है और थोड़ी देर से अच्छी तरह हिला। अभी हमारा प्याज अच्छी तरह ब्राउन हो चुका है। इसमें हम अदरक, लहसुन और हरी मिर्च की पेस्ट डाल देंगे। ये मैंने आधा इंच अदरक लिया है, 7-8 लहसुन की कलियां ली है और हरी मिर्च 4 ली है। पालक पनीर ज़्यादा तीखा नहीं रहता है, थोड़ा मीडियम ही रहता है। उसके बाद इसमें टमाटर डालेंगे। धीमी आंच पे हम इसे 5 मिनट तक ढक्कन रख के पकाएंगे। 5 मिनट के बाद हम देखेंगे ये अच्छी तरह पक चुका है। फ्लेम थोड़ी बढ़ा देंगे। फिर हम इसमें डालेंगे कसूरी मेथी।
इसको थोड़ा क्रश करके डालना है। गरम मसाला डालना, अच्छी तरह मिक्स कर लेना है। मिर्ची डाल देंगे, पालक की पेस्ट, अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। आधा ग्लास पानी डाल देंगे। नमक थोड़ा ही डालेंगे क्योंकि हमने प्याज में नमक डाला था। अगर थोड़ी ठीक लगे तो आप और भी पानी डाल सकते हैं। तो इसमें हम पनीर डालेंगे। मिक्स करेंगे 2 मिनट के लिए। अभी इसमें हम ढक्कन रख देंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम रखना है, ज्यादा देर तक ढक्कन नहीं रखना है, नहीं तो कलर उसका काला दिखेगा। 2 मिनट के बाद देखिए अभी कलर भी कितना नाइस आया उसका। अभी हम इसे सर्विंग बोल में निकालेंगे। ये हो गई हमारी पालक पनीर तैयार। अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसे ज़रूर शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए।